या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका हबीबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या वसल्लम अलैका या हबीबुल्लाह। जो गुलाम मेरे रसूल का दो जहां में सबसे अमीर है। सुभान अल्लाह। जो गुलाम मेरे रसूल का दो जहां में सबसे अमीर है। कोई बादशाह वक्त भी है इसे बढ़े उनका फकीर है। अहले बैत का क्या मकाम है, कोई पूछे जाए। अहले बैत का क्या मुकाम है, कोई पूछे गाजी अब्बास से, कोई पूछे गाजी अब्बास से। जो गुलाम बन के रहा सदा है, जो गुलाम बन के रहा सदा, अहले वफा का वो पीर है। जो गुलाम बन के कहे बशर क्या तेरी शान में, ये लिखा हुआ है कुरान में, ये लिखा हुआ है कुरान में। तेरा नूर मौला के नूर से तेरी से है नाज़ी।